फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में रेन का हिंदी मीनिंग जानेंगे। रेन का हिंदी में अर्थ होता है बारिश, बारिश होना, बरसना, बौछार, बरसात, वर्षा, बरसाना, गिरना, उमड़ना, बौछार करना, पानी पड़ना, वर्षा होना, लगातार बहना। रेन को इन उदाहरणों से समझने की कोशिश करते हैं। नंबर 1, द रेन फील सॉफ्टली ऑन द रूफ। द रेन फेल सॉफ्टली ऑन द रूफ। छत पर हल्की हल्की बारिश हो रही थी। नंबर 2, आई एंजॉय वॉकिंग इन द रेन। आई एंजॉय वॉकिंग इन द रेन। मुझे बारिश में घूमना अच्छा लगता है।